इस टाइम मैं मौजूद हूँ मंदरा रेलवे स्टेशन पे। इंशाल्लाह यहाँ पे जो एक दो ट्रेन्स गुजरेंगी वो कैप्चर करके दिखाऊंगा आपको, और यहाँ पे जो कुछ मालूमात जो है यहाँ की वो इंशाल्लाह आपको देंगे। ये मेन बिल्डिंग है मंदरा रेलवे स्टेशन की। ये ब्रिज बना हुआ है यहाँ पे क्रॉसिंग के लिए। 48 डॉन रहमान बाबा इस टाइम क्रॉस होगी मंदरा रेलवे स्टेशन। ये केबिन है जहाँ से ट्रेन के सिग्नल अप डाउन किए जाते हैं। ये मंदरा की मेन लाइन है और साथ ही आप देख रहे हैं ये लूप लाइन है। ये किसी ज़माने में एक जंक्शन हुआ करता था और सामने आप देख रहे हैं इस ट्रैक से ट्रेन चकवाल वाली साइड पे जाया करती थी, लेकिन काफ़ी अर्से से ये बंद हो गया। ये गैस सिलेंडर रूम है स्टेशन पे। ये स्विच रूम है मंदिर का। ये एसी क्लास वेटिंग रूम है फॉर जेंट्स। और इसके साथ ही लेडीज़ के लिए ये एरो का निशान नज़र आ रहा है, ये किबला रुख के लिए होता है। ये मेन लाइन है जिधर से ट्रेन गुजरती है, और ये लूप लाइन है। आगे इंशाल्लाह मैं आपको लेके जाता हूँ। किसी ज़माने में चकवाल ट्रेन जाया करती थी, वो भी दिखाता हूँ। ये जो ट्रैक नज़र आ रहा है ये किसी ज़माने में चकवाल ट्रेन जाया करती थी, उस टाइम ये यूज़ होता था। ये प्लेटफॉर्म हुआ करता था। ये दो प्लेटफॉर्म नज़र आ रहे हैं आपको। एक ये लूप लाइन है, इसका प्लेटफॉर्म है, और ये सामने आप देख रहे हैं ये मेन लाइन है मंदरा रेलवे स्टेशन। ये आप देख रहे हैं काफ़ी पुराना दरख्त है। ये अंग्रेज़ों के ज़माने के लगे हुए हैं और काफ़ी घना है। हाँ ना, वो निकल गए। नोटिस लगा हुआ है, रेलवे लाइन सपोर्ट करना कानूनी जुर्म है, पुल का रास्ता इस्तेमाल करें। लेकिन आबादी यहाँ पे इतनी है तो इस नोटिस पे तो कोई अमल नहीं करता। ज़्यादातर लोग देखा गया है कि
लाइंस वाली साइड से क्रॉस करते हैं। ये वेट मशीन है, ये अंग्रेज़ों के ज़माने की लगी हुई है यहाँ पे, लेकिन अब इसका इस्तेमाल नहीं है। ये मंदरा रेलवे स्टेशन की एंट्री है। ये कुआं है, काफ़ी पुराना है, अंग्रेज़ों के ज़माने का, जो कि अब बंद हो चुका है। ये देख रहे हैं आप, कचरा पड़ा हुआ है इधर। और ये मुसाफिर खाना है दर्जा दोयम। ये सेकंड क्लास वेटिंग हॉल है। ये आप देखें, टिकट घर हुआ करता था। ये विंडो बनी है। ये विंडो है। ये पाकिस्तान रेलवे की केबल से पड़ी हुई है। ये इसके साथ ही, बिल्डिंग के साथ ही एक पुलिस चौकी है मंदरा रेलवे स्टेशन की। मंदरा रेलवे स्टेशन पे इस टाइम क्रॉस हो रही है 108 इस्लामाबाद एक्सप्रेस, रावलपिंडी से चली है और ये लाहौर के लिए जाएगी। के बाद ये